हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं सबसे बेहतरीन लव शायरी। अगर शायरी का एक लाइन भी पसंद है दोस्तों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। जिक्र करता है दिल सुबह शाम तेरा, जिक्र करता है दिल सुबह शाम तेरा, बहते हैं आंसू और बनता है नाम तेरा। किसी और को क्यों देखे ये आंखें मेरी, किसी और को क्यों देखे ये आंखें मेरी, जब मेरे दिल पर लिखा है नाम तेरा, जब मेरे दिल पर लिखा है नाम तेरा।